हाय गाइस, मेरे बच्चे को हो गया सर्दी खांसी जुकाम। तो मैं माँ के घरेलू नुस्खे से कुछ घरेलू नुस्खा कर रही हूँ। एंड मैंने यहाँ पर अजवाइन खा रही हूँ ताकि मेरे ब्रेस्ट मिल्क से मेरे बच्चों को कोई दिक्कत ना हो। एंड यहाँ पर मैंने अजवाइन लिया है एंड लहसुन लिया, उसे छोटे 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 टुकड़े में करके मैं यहाँ पर भूंज रही हूँ तवे पर। सो आपको पूरा भूंज लेना है, काला कर देना है। उसके बाद एक सूती कपड़ा में उसको रख के अपने अपने पोटली बना लेना है। पोटली बना के आप अपने बच्चों को सुंघा सकते हो ताकि उसे रिलीफ मिले। तो यहाँ पर मैं सुंघा रही थी। एंड सेकेंड नुस्खा है, आपको जायफल लेना है। जायफल को क्या करना है, थोड़ा सा हल्का वाटर लेके उसको रगड़ लेना है सिलोट पर। सो इसको पेस्ट बना लेने पर, पेस्ट बनाने के बाद आपको क्या करना है, नाभि के आसपास लगा देना है। तो यहाँ पे मैं नाभि के आसपास लगा रही थी ताकि मेरे बच्चे को आराम मिल सके। तो आप भी ये नुस्खा अपने बच्चे को कर सकते हो घर पर। गाइस, सब्सक्राइब फॉर मोर।